हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू यूट्यूब माय चैनल इंडियन देसी मेडिसिन। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे खांसी की समस्या से छुटकारा किस प्रकार पाएं। अक्सर छोटे बच्चों को या बड़ों को खांसी अक्सर होती रहती है, तो आज हम ऐसा नुस्खा बताएंगे जिसके जरिए आप बहुत ही आसानी से खांसी की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। खांसी की समस्या से छुटकारा पाना बहुत ही सरल एवं आसान है। यह नुस्खा हम आपको अपनी इस वीडियो के जरिए बताने जा रहे हैं। हमारे इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ध्यान से देखें ताकि आपको सब अच्छे से समझ आ जाए कि आपने इस नुस्खे को कैसे और किस प्रकार इस्तेमाल में लाना है। यह नुस्खा बताने से पहले मैं दर्शकों से यही कहना चाहूँगा, अगर अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल इंडियन देसी मेडिसिन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, ताकि आने वाले समय में आपको ऐसे ही ज्ञानवर्धक नुस्खों की जानकारी हमारे इस चैनल के द्वारा मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, अब हमारे इस वीडियो को ध्यान से देखें। इस नुस्खे के लिए सबसे पहले आपको चाहिए जिंजर यानी कि अदरक और हनी या मतलब शहद। आपने शहद जो लेना है, शहद आपने लेना है 2 चम्मच, और अदरक का रस जो निकालेंगे आप 1 चम्मच। इसका रस आपने कैसे निकालना है, कद्दूकस करने के बाद जो ये अदरक होगा, अदरक को आप किसी कपड़े में या चाय छन्नी में अच्छे से निचोड़ेंगे तो इसका रस अलग हो जाएगा। तो अब इसके रस को आप 1 चम्मच अदरक का रस और 2 चम्मच हनी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मिक्स करने के बाद आपने बच्चों को तो आधा चटाना है, यानी कि आधा चम्मच सुबह के समय और आधा चम्मच रात्रि के समय। जब बच्चों को आप ये देंगे तो आपने हल्का हल्का उनको चटाना है, ये नहीं कि आपने पूरा के पूरा चम्मच उसको बच्चे को दे देना है। आधा चम्मच आपने पूरा एक बार में नहीं देना, उसको हल्का हल्का उंगली की सहायता से चटाएं धीरे धीरे। तो ऐसा करने के बाद आपने 1 घंटे तक बच्चे को कुछ भी खाने पीने को नहीं देना। और अगर कोई बड़ा व्यक्ति इसका सेवन कर रहा है तो वो 1 चम्मच इसी प्रकार सेवन करेगा, हल्के हल्के चाट कर, और उसके बाद 1 से 2 घंटे तक कुछ भी सेवन नहीं करना। आपने पानी भी नहीं पीना और ना ही कुछ खाना पीना है। इस नुस्खे को आपने 2 से 3 दिन लगातार इस्तेमाल में लाएं और 2 से 3 दिन के अंदर ही आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों, मेरे द्वारा दी गई जानकारी सब आपको अच्छी समझ आ गई होगी। अगर फिर भी आप कुछ पूछना चाह रहे हैं तो पूछ सकते हैं, हम आपकी सेवा में हाजिर हैं। तो मैं दर्शकों से फिर एक बार ये कहना चाहूँगा, अगर अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब भी कर लें, ताकि आने वाले समय में आपको ऐसे ही ज्ञानवर्धक नुस्खों की जानकारी हमारे इस चैनल के द्वारा मिलती रहे। अगर आपको हमारे द्वारा जानकारी अच्छी लगे तो हमारी इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और अपने कमेंट अवश्य दें आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी। तो फिर मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में इसी तरह किसी अन्य नुस्खे के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।